ಅನುದಿನಾ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ Yes, sir. Yes, teacher. That's it, ma'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ویلکم ٹو سمویدا ای کلاس میں عائشہ سلطانہ معاون معلمہ سرکاری اردو ہائی اسکول سالگندہ تعلقہ سنور ضلع رائچور میں دہم جماعت کے علم ریاضی کے سبق نمبر 8 کا عنوان حقیقی اعداد ریئل نمبرز آپ کے سامنے اس کا ایک پہلا یونٹ پیش کرنے جا رہی ہوں اس کے کل دو یونٹ بنائے گئے ہیں جس میں سے یہ پہلا یونٹ ہے یہ ہماری درسی کتاب ہے پارٹ 1 بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس سبق میں ہم جو اہم نکات سیکھنے جا رہے ہیں وہ یہ ہیں ہنسا اور عدد اس کے بارے میں جانیں گے سیکنڈ مختلف اعداد کی قسمیں اس کے بارے میں جانیں گے تیسرا عقلی طرز کا تقسیمی لوگاریدم اس کے بارے میں ہم مزید معلومات حاصل کریں گے اس سبق میں ہم سیکھیں گے بچوں یہ ایک دلچسپ سبق ہے سب سے پہلے ہم ہنسا اور عادات کے فرق کے بارے میں جانتے ہیں قدیم زمانے میں ہنسا ہنسوں سے واقفیت نہیں تھی چند لکیروں سے اشیاء کی مقدار کی نشاندہی کی جاتی تھی انگریزی میں ہنسے کو نیومرل کہتے ہیں نیومرل دراصل ایک لاطینی لفظ ہے جس کے معنی ہیں انگلیاں تو جب لوگ تعلیم یافتہ نہیں تھے ہنسوں سے واقفیت نہیں رکھتے تھے اس وقت وہ کسی بھی اشیاء کی لین دین کے لیے انگلیوں کا استعمال کرتے تھے جیسا آپ دیکھ رہے ہو ایک چاہیے ایک دو تین اس طرح سے بس ابھی آپ چھوٹے بچوں کو بھی دیکھتے ہو جن کو کچھ ہنسوں کے بارے میں بولنا نہیں آتا لیکن وہ اپنی انگلیوں سے اشارے کر کے بتاتے ہیں کہ ہمیں ایک چیز چاہیے دو چاہیے تو اس زمانے میں بھی اس طرح سے انگلیوں کا استعمال ہوتا تھا پھر انسان ترقی کرتا گیا تو اس کے بعد وہ لکیروں کا استعمال کرنے لگا تو ان لکیروں کے ذریعے ہنسوں کو جاننے کی کوشش کی گئی کوئی بتا سکتا ہے ہنسے اور عدد میں کیا فرق ہے جی صحیح کہا ہنسے صفر سے نو تک ہوتے ہیں صفر ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو آریہ بھٹا نے صفر کا ایجاد کیا اس کے بعد صفر کو ان ہنسوں میں داخل کیا گیا لیا گیا کاؤنٹ کیا گیا دراصل ہنسے وہ علامات ہیں جو مختلف زبانوں میں گنتی کے لیے استعمال ہوتے ہیں جیسا آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ اردو عربی فارسی یوروپی دیوناگری یہ ہر ایک زبان کی الگ الگ طریقے سے ہنسوں کو لکھا جاتا ہے لفظ عدد آیا ہے تعداد سے یا شمار کرنے سے دو یا دو سے زیادہ ہنسوں کے جوڑے کو عدد کہتے ہیں جیسا دس بارہ بیس تینتیس سو یہ لامحدود ہیں جبکہ ہنسے محدود ہیں جو صفر ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو ہوتے ہیں سنگل ڈیجٹ میں ہوتے ہیں جبکہ جو عدد ہوتا ہے وہ دو یا دو سے زیادہ ہنسوں کے جوڑے ہوتے ہیں اور یہ ان کو گننا لامحدود ہیں ان کی تعداد لامحدود ہیں اب ہم ہنسوں کی پہچان ہم نے انسان نے جب ہنسوں کی پہچان کر لی تو جیسے جیسے انسان کو مختلف اعداد کی ضرورت پڑتی گئی اس کو دریافت کر کے استعمال کرنا شروع کیا اب ہم جانتے ہیں اعداد کی قسموں کے بارے میں کئی قسم کے
आदाद हैं, तो इसमें सबसे पहले हम जो देखते हैं वो है फितरी आदाद। अंग्रेजी में इसको कहते हैं नेचुरल नंबर्स। गिनती के आदाद जो हम गिनती करते हैं इनको हम फितरी आदाद कहते हैं। सबसे छोटा फितरी आदाद एक है। फितरी आदाद के सेट को यन से जाहिर किया जाता है, जैसा यन मसावी है 1, 2, 3। लामहदूद है ये, डैश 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 के माने ये लामहदूद है, हमें इन्हें गिनना नामुमकिन है। अब दूसरा दूसरे किस्म का आदत है वो है सालिम आदत, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं होल नंबर्स। फितरी आदत और सिफर के ग्रोह को मुकम्मल आदत या सालिम आदत कहते हैं, और सालिम आदत के सेट को W से जाहिर किया जाता है, जिसमें शुरू किससे होता है, इसमें शामिल क्या है, सिफर है, और तमाम फितरी आदत इसमें मौजूद है। सालिम आदत के सेट को मैंने कहा ना के W से जाहिर किया जाता है। हमें पता है कि हर अदद का एक मनफी अदद भी होता है। सही आदत जिसको अंग्रेजी में इंटीजर्स कहते हैं, सही आदत में तमाम मुस्बत आदत और तमाम मनफी आदत और सिफर, ये तमाम चीजें इसमें इस सेट में शामिल होती हैं। सही आदत के सेट को Z या I से जाहिर किया जाता है, जैसा यहाँ आप देख रहे हैं कि आई मसावी है 0, मुस्बत या मनफी 1, मुस्बत या मनफी 2, मुस्बत या मनफी 3, ये भी लामहदूद हैं। इन आदात को खते अददी पर भी जाहिर कर सकते हैं। ये हमारा खते अददी है। खते अददी पर 0 जो है वो मुबदा है, मरकज में होता है खत के, और इसके दाएं जानिब मुस्बत सही आदत होते हैं और बाएं जानिब मनफी सही आदत होते हैं, और इनके दरमियान दूसरे और आदत खते अददी पर उनको भी हम जाहिर कर सकते हैं। अब नातिक आदत रैशनल नंबर्स, रैशनल नंबर्स, रैशनल लफ्ज रेशो यानी निस्बत से बना है। एक अदद नातिक कहलाता है अगर इसको P/Q में जाहिर किया जाए, जहां पी और क्यू सही आदाद हैं, और यहां पर क्यू मसावी नहीं है 0 के, ये बहुत मायने रखता है, पी मसावी नहीं है 0 के, नातिक आदाद के सेट को क्यू से जाहिर किया जाता है। हुर्फ खारिज किस्मत क्यू जो है वो कोशंट से लिया गया है। क्यू मसावी है 1/2, 3/4, 5/3, ये इनसे भी लामहदूद हैं। इस तरह के आदात भी लामहदूद हैं। नातिक आदात का अशर फैलाऊ 2 किस्म का होता है, एक होता है मुख्ततिम, दूसरा होता है गैर मुख्ततिम। तो हम पहले सबसे पहले जो है मिसाल जो लेते हैं वो है 1/2। अगर हम 1/2 को तकसीम करते हैं तो क्या हासिल होगा हमें, 0.5, इसके आगे नहीं होगा। यानी 1 को 2 से तकसीम करने के लिए क्या करना होगा, हमें अशारिया लगाकर 0 लेना होगा। तो 2×5=10, पूरा पूरा तकसीम हो गया। तो हमें जो हासिल हुआ यहाँ पर, इससे आगे मजीद नहीं जा सकते, बस पूरा पूरा तकसीम हो गया। लिहाजा इस तरह के जो आदाद हैं वो इनकी जो तकसीम अशारियाई तकसीम जो है वो मुख्ततिम है, ये अदद पूरा पूरा तकसीम हो गया। उसके बाद दूसरी मिसाल की तरफ हम देखते हैं। अगर किसी कसर के नसब नुमा में 2 की क़ुव्वत यन और 5 की क़ुव्वत यम हो तो ऐसे नातिक आदत का अशरी फैलाओ मुख्ततिम होता है। ये इसकी ही मजीद मालूमात हैं। तो इससे मुतालिक हम मजीद मालूमात कहाँ है हमारे अगले यूनिट में, उसमें तफसील से हम इसके बारे में जानेंगे। उसकी अगली मिसाल जो गैर मुख्ततिम की है वो बताना चाहूँगी। 17/36, ये एक ऐसी मिसाल है जब हम 17 को 36 से तकसीम करते हैं तो क्या हासिल होता है हमें, 0.4, 7, 2, 2, 2, 2, इसी तरह से जारी रहेगा ये। इसीलिए इस तरह के अदात को, नातिक अदात को हम क्या कहते हैं, गैर मुख्ततिम अदात कहते हैं। इसका जो खारिज किस्मत है वो गैर मुख्ततिम है,
ये तकसीम होता ही रहता है मुसलसिल, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, गैर मुख्ततिम आदात, ये नातिख आदात ही हैं। अब गैर नातिख आदात के बारे में जानते हैं। इर्रेशनल नंबर्स, एक अदद गैर नातिख कहलाता है अगर इसको पी बटे क्यू की शक्ल में ना लिखा जा सके, जहां पी और क्यू सही आदात हैं, और यहां पर भी क्यू मसावी नहीं है, सिफर होगा। हम गैर नातिख आदात के सेट को क्यू डैश से जाहिर करते हैं। यहां पर क्यू डैश मसावी है पाई जजर दो, जजर तीन, जजर पांच, जजर सात, लाम उतना ही ले रहे हैं। अब यहां पर जजर चार को नहीं ले सकते, क्योंकि चार जजरुल मुरब्बा किसका है, वो दो का जजरुल मुरब्बा है। हम ऐसे ही नौ को नहीं ले सकते, क्योंकि वो एक उस कै का जजरुल मुरब्बा है, तीन का जजरुल मुरब्बा है। तो इस तरह से हम गैर नातिख आदात में ऐसे आदात को लेते हैं जिनका मुकम्मल जजर नहीं होता है। अब सवाल ये उठता है पाई, हम इसमें कह रहे हैं कि वो पी बटे क्यू शक्ल में ना, ऐसे आदात जिनको पी बटे क्यू शक्ल में ना लिखा जा सके उसको हम क्या कहते हैं, गैर नातिख आदात कह रहे हैं। जबकि हमें मालूम है हम पाई की कीमत जो लेते हैं 22/7 लेते हैं, लेकिन प्यारे बच्चों ये जो पाई की कीमत है वो एग्जैक्टली 22/7 नहीं है, नियरली 22/7 है। इसीलिए जब हम इसको तकसीम करते हैं तो हमें जो अशरी फैलाव हासिल होता है वो 3.14159 ये इसमें मुख्तलिफ कुछ का कुछ ही हासिल हो रहा है, एक जैसा या तकरारी हासिल नहीं हो रहा है, तो ये गैर तकरारी है। इस तरह के जो आदाद होते हैं इनको हम क्या कहते हैं, गैर नातिख आदाद कहते हैं। हकीकी आदाद या रियल नंबर्स, जो कि हमारे सबक का उनवान है। नातिख आदाद और गैर नातिख आदाद के मजमुए को हकीकी आदाद रियल नंबर्स कहते हैं, जिनको हम आर से जाहिर करते हैं। यानी सारे फितरी आदाद, मुकम्मल आदाद, सही आदाद, नातिक आदाद, गैर नातिक आदाद, इन तमाम का जो मजमुआ है वो क्या कहलाता है, हकीकी आदाद कहलाता है। इस सबक में इस्तेमाल होने वाले चंद इस्तलाहात के बारे में जानते हैं। सबसे पहले जो इस सबक में जो इस्तलाहात टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल हो रही है वो है एल्गोरिदम। अगर हम एक मसला हमें दिया गया है और इसको हल करना है तो इसकी अच्छी तरह से वजाहत के उसूल दिए हुए होते हैं, इसके इकदामात होते हैं, इससे मसले हल हो जाते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, एल्गोरिदम कहते हैं। मिसाल के तौर पर अगर हमारे पास एक अदद दिया गया है 17 और उसको तकसीम करना है 5 से, तो हम क्या करते हैं, 5 का पहाड़ा 17 आने तक पढ़ते हैं, 5 × 5 5 दुनी 10, 5 × 3 = 15। अब इसको 15 आने के बाद क्या करते हैं, 17 में से 15 को नफी करते हैं, नफी करने के बाद जो अदद बच जाता है उसे हम बाकी कहते हैं। तो क्या क्या अमल हुआ, हम पहले तो हम एक दिए गए अदद को उसको तकसीम करते हैं, तकसीम करने पहाड़े पढ़ते हैं, पहाड़े पढ़ने के बाद उसको तफरीक करते हैं, तफरीक करने के बाद जो अदद आया है उससे उसको तकसीम करते हैं, तफरीक करते हैं सॉरी, तो हमें जो बच जाता है उसे बाकी कहते हैं। ये सारा पहले से बताया हुआ होता है और इसी के उसूल पर हम उसको हल करते जाते हैं। अब माविना या लिमा, अंग्रेजी में से क्या कहते हैं, लिमा। इल्मे हिंसा में वो दावा जिस पर दूसरे दावे का सबूत मौकूफ होता है उसको हम माविना कहते हैं, या माविना एक ऐसा साबित शुदा बयान है जिसका इस्तेमाल किसी दूसरे बयान को साबित करने में किया जाता है। ये टर्मिनोलॉजी भी इस सबक में आती है। अब अक्लिदस यूक्लिड, ये जैसे आप तस्वीर में इसमें हैं, ये मैथमेटिशियन है, ये यूनान के रियाजीदा हैं, जो कि उसूल इल्म हिंसा के बानी कहलाते हैं, फादर ऑफ ज्योमेट्री कहलाते हैं। इन्होंने
कई मफरूजात बयान किए हैं जो कि कायनाती सच है। पूरी रियाजी में इनका इस्तेमाल होता है, सिर्फ इल्मे हिंसा में ही नहीं बल्कि सारी रियाजी में। जहां जहां हमें इन उसूलों की जरूरत पड़ती है वहां पर हम इनके बयानात को, इनके मफरूजात को इस्तेमाल करते हैं। अखलीदास का माबीना, यानी अखलीदास के माबीना का, तकसीम का जो माबीना है, इसके बारे में, इससे मुतालिक हम चंद मसले, सवालात हल करने की कोशिश करेंगे। मुस्बत सही आदाद ए और बी के लिए दो मुनफरिद सही आदाद मौजूद होते हैं, यानी हर एक मुस्बत सही आदाद ए और बी के लिए हमारे पास क्यू और आर ऐसे सही आदाद हैं जो दर्जे ज़ेल ताल्लुक को मुतमईन करते हैं। अब ये हमारा क्या है, यहाँ पर देखिए आर बड़ा और मसावी होता है सिफर से, और आर छोटा होता है बी से, यानी मकसूम अलैह से। अब तकसीम के अरकान क्या क्या हैं वो देखेंगे। पहले इस मिसाल को समझिए, यहाँ पर पिछले भी हमने यही मिसाल लेते हुए हल किया था कि एक जो अदद दिया हुआ है 17, उसको हमें 5 से तकसीम करना है, तो जो तकसीम कर रहे हैं अदद वो कहलाएगा मकसूम अलैह, जिस अदद को तकसीम कर रहे हैं वो डिवाइडेंट या मकसूम कहलाएगा। तकसीम करने के बाद जो अदद हासिल होगा उसको हम खारिज किस्मत या कोशेंट कहेंगे। उसके बाद जो अदद से हमने नफी किया है, नफी करने के बाद जो अदद बच जाता है उसको हम रिमाइंडर, बचत या बाकी कहते हैं। उसी क्या यहाँ पर है, देखिए अरकान क्या है इसमें, मकसूम ए मसावी है, हम इसको मकसूम लेंगे, तकसीम होने वाला ए 17 तकसीम होने वाला है, मकसूम अलैह बी तकसीम करने वाला 5 जो है वो तकसीम करने वाला है, क्यों खारिज किस्मत, यहाँ पर हमारा 3 खारिज किस्मत है, और बाकी या बचत जो आर है रिमाइंडर है वो 2 है। तो हम इसकी तस्दीक के लिए भी क्या हमने जो तकसीम किया है आदाद को वो सही है क्या नहीं, उसको देखने के लिए जो तस्दीक का जाब्ता इस्तेमाल होता है वो है मकसूम मसावी है, मकसूम अलैह ज़रब खारिज किस्मत जमा बाकी, यही हमारा अखलीदस का माबीना है तकसीम का। तो देखते हैं अब ये हमने जो हल किया है सही है या नहीं, तस्दीक करते हैं। 17 मसावी है, 5 × 3 = 15, इसको मकसूम अलैह को और खारिज किस्मत को ज़रब देते हैं, 5 × 3 = 15, जो बच गया है 2 उसमें जमा कर लेते हैं, 15 × 2 मसावी है, क्या हासिल हुआ 17 हासिल हुआ। तो ये हमारी तस्दीक हो गई। अब एक और एक इस्तेला इसमें जो इस्तेमाल हो रही है वो है अज्जाए ज़रबी, वो आदाद जो दिए गए अदद को मुकम्मल तकसीम करते हैं इस तरह के बाकी सिफर रह जाता है, वो आदाद दिए गए अदाद के अज्जाए ज़रबी कहलाते हैं। जैसा कि इस मिसाल में है 18 एक अदद है, इसके अज्जाए ज़रबी क्या क्या बन रहे हैं, 18 × 1 = 18, 9 × 2 = 18, 3 × 6 = 18, 6 × 3 = 18, 9 × 2 = 18, 18 × 1 = 18। तो ये क्या कहलाते हैं, 1, 2, 3, 6, 9, 18, ये 18 के अज्जाए ज़रबी हैं। एक और जो इस्तेलाह इस्तेमाल होती है वो है इस सबक में कि अजाफ, एक अदद से सही अदद का हासिल ज़रब होता, एक अदद से सही अदद का हासिल ज़रब जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, अजाफ कहते हैं। जैसे कि अगर एक हमारा अदद है 5, इसके अजाफ क्या क्या हैं, हम बोल सकते हैं 5, 10, 15, 20, 25, 50, 55, 60, ये सारे 65, ये सारे के सारे क्या हैं, जो पहाड़े में 5 के आते हैं या उससे आगे भी हम 5 के जो गिनते हैं उनको हम क्या कहते हैं, अजाफ कहते हैं, 5 के अजाफ। 2 के अजाफ क्या होंगे, 2, 4, 6, 2, 10, 20, इसके बाद भी हम ले सकते हैं 22, 24, 26, ये सारे 2 के अजाफ होंगे। अब यलसीएम, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, इसका फुल फॉर्म है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, ऐसे छोटे से छोटे आदत जो दिए गए आदत का मुश्तरिक ज़ाफ़ हों, इन आदत का यलसीएम
कहलाता है, या फिर हम यूं कह सकते हैं दो या दो से ज्यादा आदद का अकल तरीन मुश्तरिक ज़ाफ इनका यलसियम कहलाता है। मिसाल के तौर पर तीन के अजाफ क्या है, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24 पहाड़े में जो आते हैं 3 × 3 = 6, 3 × 3 = 9, 3 × 4 = 12। उसी तरह से 9 के अजाफ क्या है, 9 × 9 = 9, 9 × 2 = 18, 27, 36, 45, 54। अब हम क्या करते हैं, इन दोनों का एलसीएम मालूम करना है हमें, किसका, 3 का और 9 का एलसीएम मालूम करना है। तो हम इसको अलग रंग में हमने लिख रखा है, 9, 18 जो मुश्तरिक है इसमें, दोनों में, दोनों के पहाड़ों में जो मुश्तरिक आदाद आ रहे हैं वो हैं 9, 18, 27, 9, 18, 27 और भी हैं, लेकिन जो मुश्तरिक हैं उन्हीं को हम चुन लेते हैं। इसका अकल तरीन मुश्तरिक अजाफ जो है तीनों में, 9, 18 और 27 में, वो है 9। तो छोटे आदाद हैं, छोटा आदद है, तो अजाफ के लिए अजाफ के तरीके से यलसियम, छोटे आदद को हम क्या, अगर छोटे आदद हैं तो उनको अजाफ के तरीके से यलसियम मालूम करते हैं। तकसीम के तरीके से यलसियम मालूम करना, हम जो यलसियम मालूम करते हैं दो तरीके से मालूम करते हैं, अजाफ के तरीके से और तकसीम के तरीके से। तो यहाँ पर 12 और 36 का हम यलसियम मालूम कर रहे हैं, तो 12 को और 36 को, अब सबसे छोटा जो मुनफरिद अदद होगा वो 2 लेंगे, 2 से हम इनको तकसीम करते जाएंगे, 2 × 6 = 12, 2 × 1 = 2, 2 × 8 = 16, फिर 2 × 3 = 6, 2 × 9 = 18। अब यहाँ पर ये 2 से तकसीम नहीं होगा तो हम 3 से तकसीम करेंगे, 3 × 3 = 3, 3 × 2 = 6। तो अब हम सारे इन आदाद को ले लेते हैं, इनके जो मुश्तरिक यहाँ पर हमने अज्जाए ज़र्बी जो निकाले हैं मुनफरिद वो ले लेते हैं, 2 ज़रब 3 ज़रब 2 ज़रब 2 ज़रब 3 ज़रब 3, यानि 2 × 2 = 4, 4 × 3 = 12, 4 × 3 = 12, 12 × 3 = 36। तो 12 और 36 का यलसीएम क्या हो गया, 36 हो गया। तो बड़े अदद का अगर हमें यलसीएम मालूम करना है तो हम तकसीम के तरीके से मालूम करते हैं। HCF आद्य आज़म मुश्तरिक यानि हाइएस्ट कॉमन फैक्टर, ऐसा बड़े से बड़ा अदद जो दिए गए दो या दो से ज्यादा आदाद को मुकम्मल तकसीम करता है इनका HCF कहलाता है, या दो या दो से ज्यादा आदाद का अजीम आजम तरीन मुश्तरिक जुज़े ज़र्बी आद्य आजम मुश्तरिक HCF कहलाता है। मिसाल के तौर पर 12 और 24 का HCF हमें मालूम करना है, तो हम यहाँ देखें 12 के अज्जा क्या क्या है, 1, 12 × 12, 12 × 2, 6 × 12, 3 × 12, 4 × 12, 6 × 12, 12 × 12, ये 12 के अज्जाए ज़र्बी हो गए। उसी तरह से 24 के 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 और 24, ये इसके अज्जाए ज़र्बी हैं। हम इसको सिलसिलावार लिख लेते हैं, 12 के अज्जा 1, 2, 3, 4, 6 और 12, और 24 के अज्जाए ज़र्बी 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 और 24। इसमें दोनों में 12 और 24 में जो मुश्तरिक हैं वो हैं 1, 2, 3, 4, 6, 8 और 24 छोड़ दिया हमने, 12 को, ये 12 को भी, ये दोनों में मुश्तरिक हैं। इन दोनों का HCF क्या होगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो होगा 12 होगा। ये सारे इस्तेलाहत इस सबक को पढ़ने से पहले हमें जानना ज़रूरी था, ये आपके लिए भी ज़रूरी है। अखली दस का तकसीमी अल्गोरिदम के तरीके से आद्य आज़म मुश्तरिक मालूम करना, मिसाल लेते हैं, एक हलवाई के पास या पास आना चाहिए था 420 काजू की बर्फ़ी और 130 बादाम की बर्फ़ी है। वो बर्फ़ी को कतारों में इस तरह लगाना चाहता है कि हर कतार में बर्फ़ी की तादाद क्या हो, एक सा हो, और ट्रे का कम से कम इस्तेमाल हो। इस मकसद के लिए हर कतार में कितनी बर्फियाँ होंगी, ये सवाल है। अब इसको हल करते हैं, अब अखली दस के अल्गोरिदम का इस्तेमाल HCF मालूम करने में करते हैं। तो तकसीम का जो माविना है यहाँ पर आना चाहिए था, ए मसावी है बी क्यू जमा आर, तो 420 मसावी है 130 ज़रा 3, तो 130 को जब हम 3 से ज़रब देते हैं तो क्या होगा, 390 क्या बच जाएगा, 30 बच जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, 30 को मकसूम अलैह को इस तरफ लेते हुए फिर और मज़ीद इसको हल करते हैं, तो 30 चौक क्या होगा, 120, 130 में बच क्या जाएगा, 10। अब
30 को हम नए मकसूम अलैह को इधर ले लेते हैं और हल करते हैं, 10 तिया 30, तो यहाँ पर हमें सिफर बाकी रह गया, पूरा पूरा ये अदद तकसीम हो गया। तो इस तरह से 420 और 130 का हैसियत क्या होगा, 10 होगा। हम इसको मजीद अगर हल करते हैं, यानी 420 को अगर 10 से तकसीम करते हैं तो 42 हासिल होगा, और 130 को 10 से तकसीम करते हैं तो 13 हासिल होगा। 42 और 13 को तकसीम जमा करने पर क्या हासिल होगा, 55, यानी 10-10 की कुल 55 कतारें बनेंगी, जिसमें वो काजू की और बादाम की बर्फी को ट्रे में जोड़ेगा। ये रहा हमारा हल। अखले जस की तकसीम के अल्गोरिदम को इस्तेमाल करते हुए हम मश्क नंबर 8.1 को हल कर रहे हैं, जिसमें हैसियत को मालूम करना है। तो पहला जो है सवाल, 455 और 42 का हैसियत आदि आजम मुश्तरिक तरीके से मालूम करना है। तो यहाँ पर बड़े अदद को हम जो लेते हैं वो ए मसावी है, बड़ा अदद ले लेते हैं 455, और बी 42 लेते हैं। जब हम तकसीम करते हैं 455 को 42 से, तो 42 दहा 420 बच क्या जाएगा, बाकी क्या बचेगा, 35। अब हम 35 को ये रिमाइंडर होगा और बचत होगा, और 42 हमारा अगला मकसूम अलैह होगा, तो मकसूम अलैह को बाकी से फिर तकसीम करते हैं। तो 42 को जब 35 से तकसीम करते हैं, 35 से कन 35, तो 42 में से 35 निकालने पर क्या हासिल होगा, 7। इसी को हमने अल्गोरिदम के तरीके से, अखली दस के अल्गोरिदम तरीके से भी हमने बताया है। यहाँ पर ए जमा ए मसावी है, ए मसावी आना था, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, ए मसावी है बी क्यू जमा आर, 42 मसावी है 35 ज़रब 1 जमा 7, हमारा बाकी 7 है, यहाँ पर आर मसावी है सिफर नहीं है। तो आगे अगले तीसरे स्टेप में हम क्या देखते हैं, अब फिर हम नए मकसूम अलैह को उसके बाकी से तकसीम करते हैं। तो 35 को जब हम 7 से तकसीम करते हैं तो 7 × 5 = 35, यहाँ पर आर क्या हो गया, मसावी है सिफर हो गया। तो इस तरह से हम पूरा कुल तौर पे जब देखते हैं तो 42 को 455 से तकसीम करने पर 42 दहा 420 हासिल हमें, बाकी जो बचा 35, फिर 35 को 42 से तकसीम करते हैं, 42 को 35 से तकसीम करते हैं तो 35 सेकंड 35 हासिल हुआ, 7 बच गया, 7 × 5 = 35 पूरा तकसीम हो गया। तो लिहाजा हमें क्या मालूम हुआ, 455 और 42 का आद्य अज़ मुश्तरिक क्या है, वो आखिरी जो रह जाता है वो 7 है। अगला सवाल, 135 और 255 का हैसियत मालूम कीजिए। यहाँ पर ए मसावी है बड़ा अदद 255 लेते हैं और छोटे अदद बी को 135 लेते हैं। तो यहाँ पर 135 को 225 को हम 135 से तकसीम कर रहे हैं, तो 135 से कल 135 बच गया क्या, 90। फिर 90 को इसको हम क्या बना लेते हैं, मकसूम अलैह को, नए मकसूम अलैह को रिमाइंडर से बचत से तकसीम करते हैं, 90 × 91 फिर 45 बच जाता है, 45 को फिर पिछले वाले मकसूम अलैह से तकसीम करते हैं, यहाँ पर ये पूरा पूरा 45 दुगनी 90 पूरा पूरा तकसीम हो जाता है। तो हमें इससे क्या मालूम हुआ, ए यहाँ पर जब ये पूरे पूरे से तकसीम हो जाता है, हमने तकसीमी तरीके से भी देखा और अल्गोरिदम अखली दस के अल्गोरिदम तरीके से भी हमने, तकसीमी तरीके से भी हमने देखा कि हमें क्या मालूम हुआ, 135 और 255 का हैसियत 45 है। तीसरा सवाल देखते हैं, यहाँ पर भी 867 और 255 का हैसियत हमें मालूम करना है। बड़े अदद को हम एक ले लेते हैं 867 और बी छोटा अदद जो है 255 लेते हैं। अखली दस का जो जाप्ता है उसे ए मसावी है बी क्यू जमा आर, इससे हम स्टेप बाय स्टेप जब तकसीम करते हैं तो क्या करते हैं, 867 को 255 से तकसीम करने पर 255 किया 765 होगा, बचत क्या होगी, 102, फिर 255 दुगनी 204 होगा, बचत यहाँ पर 255 में से 204 जाने पर 51 होगा, 51 को फिर 102 को जब तकसीम करते हैं 51 दुगनी 102, यहाँ पर ये अदद पूरा पूरा तकसीम हो जाएगा। तो यहाँ पर भी हमने वही स्टेप लिए हैं,
तकसीम तरीके से और अलगोरिदम अखलीदस के अलगोरिदम तकसीम तरीके से। तो क्या मालूम है हमें यहाँ पर 867 और 255 का हैसियत क्या हुआ 51 होगा। अब मैं सबक के आखिर में आपको होमवर्क देने जा रही हूँ। एक परेड में 616 अफराद की फौज के एक दस्ते को 32 अफराद के एक फौजी बैंड के पीछे चलना है। दोनों ग्रुपों को कालम की एक साथ तादाद में मार्च करना है। कालमों की वो बड़ी तादाद मालूम कीजिए जिसमें वो मार्च कर सकते हैं। ये रहा आपका सवाल। तो बच्चों हम अगले क्लास में फिर से मिलते हैं इस वादे के साथ। हमारी क्लास को आज यहीं ख़त्म करते हैं। अगली क्लास में फिर मिलेंगे इस वादे के साथ। अल्लाह हाफिज़। सहारी।